हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप लोग? यार आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो ये वीडियो होने वाली है डंबल अनबॉक्सिंग के ऊपर। हमने जो डंबल ऑर्डर किए थे फ्लिपकार्ट पर वो अभी आ चुके हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। रोल द इंट्रो। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, वंदे मातरम, बाय बाय।